स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल कृष्णा ऑटो में। ये देखिए हमारा गैरेज का नाम भी दिखाई दे रहा है, कृष्णा ऑटोमोबाइल्स। अकोले में ये दुकान है। तो ये गाड़ी का प्रॉब्लम ऐसा है, गाड़ी पिकअप नहीं लेती। रेस करने के बाद गाड़ी बुर करती, जैसा कहाँ से हवा खींच रहा हो। तो इसका हमने एयर फिल्टर बदले के तो भी प्रॉब्लम जैसे कि वैसे है। तो गाड़ी का प्रॉब्लम अभी देखने के लिए हम अभी खोलेंगे कुछ चीज़, तो आपको बताएंगे क्या प्रॉब्लम निकलता है। ये गाड़ी बहुत ही परेशान करके रखे, और गाड़ी जब बंद करते हैं तो इसके साइलेंसर में से फुस आवाज़ आता है। अभी आपको चालू करके दिखाते हैं। गाड़ी चालू होने के बाद साइलेंसर में कैसा आवाज़ आता है, क्या होता है। तो ये हमारे कस्टमर है, इन्होंने बोले कि गाड़ी का ऐसा ऐसा होता है, तो हम सोचे आज इसके ऊपर से वीडियो बनाया जाए। ये हमारे मैकेनिक को ज़्यादा प्यास लग गई तो ये दूसरा कस्टमर। तो अभी आपको चालू करते गाड़ी चालू कर। अभी आपको साउंड भी सुनाएंगे कैसे आवाज़ करते फुस। आप चाबी बंद कर, रेस करो चाबी बंद कर चाबी। देखिए कैसा आवाज़ आ रहा है, जैसे कि उसमें सांप घुसा हो। इस तरह से इसका फायरिंग कर रहा। वापस चालू करूँगा, चालू करूँ बंद कर। तो गाड़ी इसमें जैसा कि कुछ घुसा हो, साइलेंसर में कुछ आवाज़ कर रहा है। ये देखिए आपको साउंड क्लियर सुनाई दे रहा होगा, फुस आवाज़ आता है। गाड़ी रेस भी नहीं होती पूरे, सिर्फ बद करते रहती है। तो इसके लिए अभी हम पहले साइलेंसर खोलेंगे, फिर देखेंगे क्या हो रहा। साइलेंसर खोलो। तो अभी साइलेंसर खोलते, हम भी इधर पीछे से साइलेंसर कनेक्ट निकाल के लेते। साइलेंसर खोले, इधर मागुन खोले और ना। कस्टमर और मैकेनिक दोनों को काम पे लगा दिया। अभी देखेंगे क्या होता है। मागे ए आतुन ला। ये देखिए गाड़ी नंबर EMH 46R0957। ऐसा प्रॉब्लम बहुत कम ही आता है। तो आज ये गाड़ी का आया प्रॉब्लम, हमने सोचा वीडियो बनाया जाए। कुछ लोग हेड खोलो, मशीन खोलो, प्रॉब्लम नहीं निकलता। तो पहले साइलेंसर निकाल के देखते गाड़ी रेस होती कि नहीं। गाड़ी रेस नहीं हो रही पूरी, इसके लिए पिकअप नहीं ले रही। कंप्रेसर वगैरह सब है हमारा शायद वही। देखिए इधर यूट्यूब पे डालता है। हमारे सामने A1 ऑटोमोबाइल। पठान का दुकान है, यहाँ पे स्पेयर है, हमारे पास ही स्पेयर है। बगल में भी गैरेज है, काम चालू है। चालू करूँ रेस करो। साइलेंसर बाजू उठाओ ना बहुत। चाबी चालू करना। इसका मतलब है गाड़ी का साइलेंसर पूरा चौकाब हो गया। पहले धुआं मारते होंगे, काम के होंगे कहीं, साइलेंसर में आयल जाके पूरा साइलेंसर जाम हो गया। अभी ये साइलेंसर साफ़ करना पड़ेगा, फिर वो क्लियर होगी। तो उसके बाद जब साइलेंसर साफ़ करके हो जाएगा, फिर मैं बताऊंगा आपको क्या प्रॉब्लम था, सही होती कि नहीं है। तो इसके लिए देखते रहो हमारे यूट्यूब चैनल कृष्णा ऑटो। और मैं आपको भी दिखाई दे रहा हूँ। धन्यवाद। जब पूरा काम हो जाएगा फिर से वीडियो बनाता हूँ, फिर डालूँगा ये वीडियो। तो चलो दोस्तों, तो अभी ये इसका साइलेंसर साफ़ करके लाए हमने। साइलेंसर कैसे साफ़ करते हैं इसका वीडियो हमने पहले भी डालेला, आपने नहीं देखा होगा तो कभी हमारे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करेंगे तो पूरा वीडियो आएगा, उसमें देख लेना। हम उसमें हार्पिक डालते, हार्पिक डालने के बाद उसको आधा घंटा रखते साइलेंसर, फिर धो के लाते। ये देखिए अभी भी कितना काला काला गिर रहा है साइलेंसर में से, सब कचरा गिर रहा है। तो गाड़ी धोने को लगे थे साइलेंसर, तो भी ऐसे बहुत कचरा गिरा था। तो आप भी इस तरह से साइलेंसर साफ़ करते सकते हो।
अभी साइलेंसर फिट हो गया तो इसका हम देखते हैं चालू करके आवाज़ आता कि नहीं पहले जैसे। अभी गाड़ी का फायरिंग भी आपको दिखाएंगे। देखिए पूरा रेस हो रही साइलेंसर चलेगा अभी आवाज़ भी बंद हो गया। तो इस तरह से आप भी प्रॉब्लम को कभी भी चेकआउट कर सकते हो। कभी गाड़ी बंद गिर गई, लोग गाड़ी का मशीन काम किए तो साइलेंसर साफ़ नहीं करते, इसके लिए ऐसा प्रॉब्लम आता है। साइलेंसर भी साफ़ करके लेते जाओ। ये देखो पूरा काला काला गिर रहा है, अभी ये पूरा साफ़ हो जाएगा। नीचे का होल बिल सब साफ़ हो गया, अभी निकल जाएगा जितना भी कचरा होगा। धन्यवाद कृष्णा ऑटो। इसी तरह से वीडियो देखने के लिए हमारा वीडियो देखते रहिए। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लो और घंटे को पहले बजाओ, घंटे को ज़ोर से ठोक दो एक बार, फिर पूरे वीडियो दिखाई देगा। धन्यवाद कृष्णा ऑटो में। ये देखिए